तो मैं इस व्लॉग की स्टार्टिंग में आज आप सबसे पहले एक क्वेश्चन करना चाहती हूँ। अगर आप एक नया काम शुरू करते हो या कोई भी नई चीज़ करते हो, तो आप उससे पहले क्या करना पसंद करते हो? तो बस उसी चीज़ का जवाब देने के लिए आज मैंने खुद के लिए एक नया इनिशिएटिव लिया। आज मैंने सोचा कि मैं एक नया काम शुरू करने जा रही हूँ जो रेस्टोरेंट से रिलेटेड है। तो आज मैंने कुछ राशन का सामान लिया जितना मैं कर सकती थी, और मैं पहुँच गई कुछ नीडफुल लोगों के पास। उनकी ब्लेसिंग्स लेके जितना अच्छा लगता है, उससे बेस्ट कोई फीलिंग नहीं है। उसके बाद हम अपने काम की ओर निकल पड़े डिस्ट्रिक्ट सेंटर, क्योंकि आज हमें, आपको जैसे पता है, प्रिंटिंग का काम कराना था। तो डिज़ाइंस हम लोग खुद बना लाए थे। हमने उसके स्टिकर्स, उसके कार्ड सब प्रिंट करा लिए। ये देखिए, ब्लैक और वाइट में है स्टिकर्स। आपको कौन सा कलर पसंद आया आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। हम पहुँचते हैं घर, रेस्ट करते हैं और अब मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।